अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। फितरत अपनी लामहदूद पेचीदगी और खूबसूरती में अपने वजूद के जौहर को घेरे हुए है। आसमान को खुरचने वाले शानदार पहाड़ों से लेकर खिलते हुए फूल की नाजुक पंखुड़ियों तक फितरत की टेस्परी जिंदगी में सिम्फनी को एक साथ बांधते हैं। ये वक्त गुजरने का खामोश गवाह है, अपनी बदलती हुई शक्ल में सुकून और अफरा तफरी दोनों को मुजस्सम करता है। फितरत में एक गहरा बाहिमी रब्त मौजूद है, एक नाजुक तवाज़ुन जो तमाम जानदारों को बरकरार रखता है। हर मखलूक, छोटे से कीड़े से लेकर सबसे ताकतवर शिकारी तक जिंदगी के पेचीदा जाल में अहम किरदार अदा करता है। फितरत की ताल जमीन की नब्ज के साथ साथ धड़कती है, जंगलों, समुद्रों और वसी मैदानों में गूंजती। फिर भी इसकी लचक के बावजूद फितरत कमजोर है। तरक्की और मुनाफा से चलने वाली इंसानी सरगर्मियां अक्सर इस नाजुक तवाज़ुन में खलल डालती हैं। जंगलात की कटाई, आलूदगी और मौसमियाती तब्दीलियों से जिंदगी के ताने बाने को खोलने का खतरा जो हजारों सालों में तैयार हुआ है। जैसा कि हम कुदरती दुनिया का इस्तेहसाल और इन्हतात जारी रखते हैं, हमें न सिर्फ इसकी गैर मामूली खूबसूरती बल्कि अपने वजूद की बुनियादों को भी खोने का खतरा। ताहम चैलेंजों के दरमियान उम्मीद है दुनिया भर में अफराद को और कम्युनिटीज फितरत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इकट्ठे हो रहे हैं। निचली सतह पर तहफ़्फ़ुज़ की कोशिशों से लेकर बैनुल अक़वामी मुआहदों तक मुस्तक़बिल की नस्लों के लिए हमारे सियारे की हिफाजत की फौरी ज़रूरत को तस्लीम किया जा रहा है। फितरत इंसानी वजूद का महज एक पस मंज़र नहीं है, ये हमारा घर है, हमारी पनाहगाह है और हमारी हौसला अफजाई का जरिया। जैसा कि हम कुदरती दुनिया के साथ हम आहंगी के साथ रहने की कोशिश करते हैं, क्या हम इसकी अजायबात की कदर करें, इसके हुदूद का एहतराम करें और इसके पायदार जिंदगी को यकीनी बनाने के लिए अनथक मेहनत करें, क्योंकि फितरत की परवरिश में बाला आखिर खुद को पालते हैं।